हेलो करो, ऐसे करो, ऐसे करो। अस्सलाम वालेकुम। ये चाचा फौजी हर्बल आज बहुत खुश है कि बहुत ही गर्मी आई और अल्लाह ताला ने बारिश दी है। आज चाचा वीडियो नहीं बना सका और आप लोगों को पैगाम भिजा रहा है कि ये मौसम तब्दील हो गया है। ये तमाम मजूना, तमाम ताकत वाली चीज़ें वो आप लोग सर्दियों में खाएंगे। ऐसे बारिश होएगी धीरे धीरे और चाचा आपको लम्हा लम्हा आगाह करता रहेगा। और ये वीडियो ज़रूर देखें, ये बारिश वाली वीडियो है, आप देखें। ये चाचे का बेटा है, ये आपकी आंखों के सामने चाचे का बेटा। अच्छे याद गरीब की याद आवे, चाचे की कभी याद आवे तो सब्सक्राइब कर देना। कभी याद गरीब की आ जावी लगा आवी कब्रिस्तान नाले कबर मेरी ते खड़ के आखी चाचा तेरे मरम दा बहु अरमान फट कबर वैसी आवाज ऐसी कुर्बान वजा कुर्बान दस रियाज किवें तेरा आमण होया है फरमा मेरे मेहमान। अगर आपको ये चीज़ अच्छी लगी है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। आगे क्या लिखता है, आगे क्या लिखता है, तेरे ईद दे दा वादा है, तेरे ईद दे दा वादा है, मेरा सावल नेक नसीब है, सामने रहते रुकते रहे रही बिल्कुल मौत करीब। तेरे वस्ते घर दे बाला दा मुँह वेते ही बाल गरीबे, मेरी हर चेहरे ते नजर रही कितनी ईद रियाज आ गई। कुड़ियाँ चोले ते इक्का कस खा गई पाबंदियाँ ढोले, इक्का कस खा गई है पाबंदियाँ, कुड़ियाँ चोले ते इक्का कस खा गई पाबंदियाँ ढोले। अगर चाचे का ये दौड़ा अच्छा लगा है तो इन्हें लाइक करें और सब्सक्राइब करें।